السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله ناظرين آي پلس دینی ہیلپ لائن میں آپ کا استقبال ہے اس پروگرام میں ہم آپ کی طرف سے آنے والے سوالات کے جوابات دینے کی کوشش کرتے ہیں آج کا پروگرام شروع کرنے سے پہلے ہم آپ کے سامنے واضح کر دیں کہ اگر آپ بھی اپنے سوالات ہم تک بھیج کر ان کے جوابات جاننا چاہیں تو اسکرین پر جو نمبر شو ہو رہا ہے اسے نوٹ فرما لیں اس نمبر پر آپ اپنے سوالات بھیج سکتے ہیں ویڈیو میں یا آڈیو میں یا تحریراً لکھ کر سوال پوچھتے ہوئے یاد رکھیں کہ آپ کا سوال مختصر ہو کم سے کم الفاظ پر مشتمل ہو اسی طرح آپ کا سوال بامقصد ہو اس کے جواب کی کسی کو ضرورت ہو اسی طرح سوال پوچھتے ہوئے اپنا نام اور پتہ بھی بتانے کی کوشش کریں ان چیزوں کا خیال کرتے ہوئے اگر آپ کے سوالات ہم تک آتے ہیں تو ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ان کے جو صحیح جوابات ہو سکتے ہیں وہ آپ تک پہنچائے تو ناظرین آئیے آج کا پروگرام شروع کرتے ہیں آج ہمارے پاس سوالات کی جو لسٹ ہے سب سے پہلے ہے ویڈیو میں سوال اس کو دیکھتے ہیں پہلا سوال السلام علیکم میں محمد رافق عثمانی اجودھیا فیض آباد سے بول رہا ہوں میرا ایک سوال ہے کہ نفل نماز پڑھ رہا ہوں اور سجدہ تلاوت آ گئی سجدہ تلاوت میں سجدہ گیا اور بھول سے ایک سجدے کے بجائے دو سجدہ چلا گیا تو پھر اس کے لیے کیا حکم ہے حدیث و قرآن سے کہ ہمیں دوبارہ وہ نماز پڑھنی چاہیے تھا نفل ہے یا اس میں بھی سجدے سہو ہو سکتا ہے میں تھوڑا ہمیں روشنی ڈالی بتائیے یہ ہمارے ایک بھائی صاحب ہیں ان کا کہنا ہے کہ نفل نماز پڑھتے ہوئے اگر سجدے تلاوت کا موقع آیا اور سجدہ کیا اور ایک کے بجائے دو سجدہ کر لیا تو کیا نماز ہو جائے گی یا اسے دوبارہ پڑھنا پڑے گا کیا مسئلہ ہے تو دیکھیں یہ بات تو متفق علیہ ہے اور طے شدہ ہے کہ سجدے تلاوت ایک ہی سجدہ ہے نماز میں بھی سجدے تلاوت کریں گے تو صرف ایک ہی بار سجدہ کریں گے اب اس کے بعد اگر کسی نے دو سجدہ کر لیا تو اس کی دو شکل ہوگی اور دونوں اعتبار سے علماء نے حکم بتایا ہے اگر کسی نے جان بوجھ کر ایک اور سجدہ کیا عمدن دانستہ تو اہل علم نے لکھا ہے کہ اس کی نماز باطل ہو جائے گی کیونکہ جان بوجھ کر نماز میں اضافہ نہیں کر سکتا کوئی جان بوجھ کے نماز میں اضافہ کرنا یہ چیز نماز کو باطل کر دی لیکن اگر کسی نے دو سجدہ بھول کر لیا ہے انجانے میں یا تو اسے علم نہیں تھا یا علم تھا لیکن اس کا ذہن کام نہیں کر رہا تھا اس نے ایک اور کر لیا تو کوئی مسئلہ نہیں بھول چوک معاف ہے اس کی نماز ہو جائے گی اگر اس نے انجانے میں کیا ہے دو کر لیا ایک کی جگہ دو کر لیا غیر ارادی طور پر تو اس کی نماز ہو جائے گی جان بوجھ کے کوئی کرے گا یعنی پورے ہوش و حواس میں کرے گا تو اس کی نماز باطل ہے تو خلاصہ یہ کہ نفل نماز ہے اگر کسی نے بھول کر ایسا کر لیا تو انشاءاللہ اس کی نماز صحیح ہے کوئی مسئلہ نہیں لیکن یہ بات جاننی چاہیے اور لوگوں کو بتانی چاہیے کہ ایک ہی سجدہ ہے وہی کرنا چاہیے وہی اصل ہے امید ہے کہ آپ کو جواب مل گیا ہوگا ناظرین آگے بڑھتے ہیں اب ہمارے پاس آڈیو میں کچھ سوالات ہیں ان کو دیکھتے ہیں اگلا سوال السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ میں حیدرآباد سے فوزان بول رہا ہوں میرے ایک سوال ہے میرے ماموں کا لڑکا ہے میرے ماموں کا انتقال ہوا وہ لڑکے کی شادی اگلے مہینے طے ہے تو کیا شادی کر سکتے ہیں کیونکہ مامی تو اب ان کے لڑکے کی ماں جو ہے وہ شوق منائیں گی تو کیا جائز ہے کر سکتے ہیں یا نہیں شادی ٹالنا چاہیے کیونکہ تیاریاں سارے ہو چکے ہیں یہ ہمارے ایک بھائی صاحب ان کا سوال یہ ہے کہ ان کے ماموں کا ایک لڑکا ہے تو ماموں کا انتقال ہو گیا ہے تو مامی وہ عدت میں ہے یعنی شوہر کی وفات کے بعد جو عدت ہوتی ہے اس میں ان کو باہر نہیں نکلنا ہوتا ہے سوگ منانا ہوتا ہے تو اب ایسے میں ان کا بیٹا شادی کر رہا ہے تو وہ اس کی شادی میں شریک ہو سکتی کہ نہیں اور یہ شادی ہو سکتی کہ نہیں تو دیکھیں جہاں تک شادی کا مسئلہ ہے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں شادی تو ہو جائے گی شادی ہونے کے لیے تو کوئی شرط نہیں ہے کہ اس میں ماں کی شرکت بھی لازمی ہے باپ کی شرکت بھی لازمی ہے جبکہ بیٹے کی شادی ہو رہی ہے تو بیٹے کی شادی ہو رہی ہے اس میں ماں شریک نہ ہو باپ شریک نہ ہو تو کوئی مسئلہ نہیں ایسا نہیں کہ شادی نہیں ہوگی شادی ہو جائے گی
तो माँ अगर इद्दत में है तो माँ की शिरकत ये लाजमी नहीं, उसकी शिरकत के बगैर भी शादी कर सकते हैं, उसमें कोई मसला नहीं। तो ये इस मसले का एक पहलू हो गया कि माँ की शिरकत के बगैर भी शादी हो जाएगी। दूसरा पहलू जो इस मसले का है वो ये कि माँ जो कि इद्दत में है, जिस लड़के की शादी हो रही है उसकी माँ जो इद्दत में है, अपने शौहर की वफात के बाद की इद्दत में है, तो वो तो बाहर नहीं निकल सकती है, तो वो इसमें शरीक हो सकती है कि नहीं। तो इस सिलसिले में अहले इल्म ने लिखा है कि ये एक तरह की हाजत है, और अगर कोई औरत इद्दत में है तो हाजत के तहत वो बाहर दिन में बाहर निकल सकती है। तो अहले इल्म ने लिखा है कि ऐसी सूरत में लड़के की शादी हो या लड़की की शादी हो, वो माँ शादी में शिरकत कर सकती है, लेकिन वो ज़ेब ज़ीनत अख्तियार नहीं करेगी, बनाव सिंगार नहीं अख्तियार करेगी, इसी तरह खुशबू नहीं लगाएगी। तो इन दो चीज़ों की पाबंदी करेगी, वो शादी में शरीक हो सकती है माँ, लेकिन बनाव सिंगार नहीं कर सकती, ज़ेब ज़ीनत अख्तियार नहीं कर सकती, इसी तरह खुशबू भी नहीं लगा सकती, सिर्फ उसमें शरीक हो सकती है, क्योंकि ये एक तरह की हाजत है, और जो औरत इस तरह की इद्दत में हो वो हाजत के तहत दिन में बाहर आ सकती है, लेकिन रात में इस माँ को अपने घर में जहाँ वो इद्दत बिता रही है वही रात गुजारनी होगी, वो रात में यहाँ नहीं शरीक हो सकती, दिन में शरीक हो सकती है, और रात में वो यानी रात जब गुजारने की बात आएगी तो अपने घर में जहाँ वो इद्दत गुजार रही है वहीं पर रहेगी, घर से बाहर कहीं रात नहीं गुजारेगी, अलबत्ता दिन में वो शरीक हो सकती है, शर्त यह है कि खुशबू ना लगाए और ज़ेब व ज़ीनत अख्तियार ना करे। उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शेख, मैं अब्दुल आदिल अंसारी इलाहाबाद यूपी से हूँ। शेख, मेरा सवाल यह है कि वर्ल्ड बैंक से कर्जा लेना कैसा है, क्योंकि ये जो कंट्री वाले वर्ल्ड बैंक से कर्जा लेते हैं, वर्ल्ड बैंक इंटरेस्ट पर उन्हें कर्ज देती है, तो फिर जैसे कि और मुखालफिन का कहना है सऊदी अरब के कि सऊदी अरब वर्ल्ड बैंक से कर्जा लेती है और सूद पे लेती है, तो क्या ये इस्लाम के खिलाफ नहीं है? तो शेख इसकी थोड़ा वजूहत कर दें कि इसका क्या सही है। जज़ाकल्लाह खैर। ये एक भाई साहब हैं, इनका सवाल ये है कि आलमी बैंक से कर्जा लेना कैसा है जबकि वो सूद पे कर्जा देते हैं। तो भाई साहब कह रहे हैं कि कुछ लोगों का ख्याल है कि सऊदी वाले भी तो आलमी बैंक से कर्जा लेते हैं, तो वहाँ पे भी सूद का मसला रहता है, तो अगर ये हराम है तो लोग ऐसा क्यों करते हैं। ये दो बातें भाई साहब ने कही, पहला सवाल है और साथ में फिर सऊदी अरब की मिसाल उन्होंने दी। तो जहाँ तक सवाल है, जब आपने खुद कह दिया है अपने सवाल में कि सूद पर वो कर्जा देते हैं, तो मेरे भाई ऐसा कर्जा कैसे ले सकते हैं? इस्लाम में तो सूद हराम और नाजायज़ है, इसके ताल्लुक से तो कोई शक और शुबा नहीं है, इसलिए सवाल करना भी बहुत ही चौंका देने वाली बात है कि सूद लेकर किसी के जहन में सवाल आए, यानी आदमी इस्लाम से इतना दूर हो, यानी एक शख्स इस्लाम से इतना दूर हो चुका है और कुरान हदीस की वाज़ह आयात वाज़ह बातें भी उसकी समझ में नहीं आ रही हैं और वह चाहता है कि कोई गुंजाइश निकले, बहुत ही अजीब बात है भाई। सूद बहुत ही वाज़ह तौर पर हराम है, तो जब आप खुद बहुत ही वाज़ह तौर पर कह रहे हैं कि वो आलमी बैंक सूद पे पैसे देता है, तो फिर आप वहाँ से कर्ज कैसे ले सकते हैं? रही बात यह कि सऊदी अरब वाले करते हैं, तो भाई ये कौन सी दलील होगी कि सऊदी अरब वाले करते हैं? पता नहीं वो लोग करते हैं कि नहीं करते, अल्लाह वालम। बिलफर्ज़ अगर वो लोग ऐसा करते हैं, अगर वो लोग कर्ज लेते हैं सूद पे, तो वह दलील कैसे होगी? दलील तो कुरान और हदीस है, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन का जो कलाम है वो दलील हो सकता है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो सही अहादीस हैं वो दलील हो सकती हैं, लेकिन ये कि फ़लाँ मुल्क ऐसा कर रहा है, सऊदी वाले ऐसा कर रहे हैं, वो तो दलील नहीं है। अब सऊदी मुल्क के कुछ अफराद ऐसा कर रहे हैं, वो भी मामलात में तजारत में, तो उसका दलील होना तो बहुत दूर की बात है मेरे भाई। इबादत के मसले में भी अगर सऊदी वाले कुछ कर रहे हैं, वो भी हमारे लिए दलील नहीं, हुज्जत नहीं। हत्ता कि मस्जिद हरम में, खाने काबा में, वहाँ पे भी अगर कोई बात कुरान और हदीस के खिलाफ हो रही है, तो वो हमारे लिए हुज्जत नहीं है। तो दलील सिर्फ कुरान है और हदीस है, और कुरान और हदीस को समझने के लिए सहाबे कराम का जो फहम है, उनका जो मनहज है, तो वो ज़रूरी है। बाकी इस वक्त फ़लाँ मुल्क के वाले, सऊदी अरब वाले या फ़लाँ वाले क्या कर रहे हैं, वो चीज़ हमारे लिए दलील नहीं है। इसलिए सूद हराम और नाजायज़ है, और सूद पे कर्ज लेना कतअन दुरुस्त नहीं है, चाहे पूरी दुनिया ऐसी कर रही हो तो भी उसको जायज़ नहीं कहा जा सकता है। उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम, मैं शेख अज़हरुद्दीन
کولکتہ سے۔ میرا سوال ہے کہ عورت ہاف آستین پہن کے نماز پڑھ رہی ہے اور اگر وہ دوپٹہ سے اپنے آپ کو کور کر لیتی ہے اور تفدین کرنے کے وقت وہ ہاتھ باہر نکالتی ہے تو کیا اس کی نماز ہو جائے گی یا اس کو فل آستین پہن کر نماز پڑھنا ہوگا؟ اور کیا چوڑی پہن کر نماز پڑھ سکتی ہے جبکہ اس میں آواز ہوتی ہے؟ جزاک اللہ خیر۔ یہ ہمارے اظہر الدین بھائی ہیں، کلکتہ سے سوال کر رہے ہیں۔ ان کا کہنا یہ ہے کہ اگر ایک عورت بازوؤں کو کھلا رکھ کے، یعنی ہاف آستین ہے، پورے طور سے بازو ڈھکے ہوئے نہیں ہیں، کھلے ہوئے ہیں، ہاف آستین میں نماز پڑھ رہی ہے لیکن نیت باندھتے وقت دوپٹے سے اس کو ڈھک رہی ہے، یعنی جب وہ رفع الیدین کرے گی تو وہ ہاتھ تھوڑا کھل سکتا ہے یا آگے سجدے وغیرہ میں جائے گی، تو ایسی عورت کا اس حالت میں نماز پڑھنا کیسا ہے؟ تو اس کا واضح جواب یہ کہ اس حالت میں اس کی نماز باطل ہے، اس کی نماز جائز نہیں ہے، اس کی نماز درست نہیں ہے۔ ایک عورت کو مکمل پردے میں ہونا چاہیے اور نماز میں بھی یہ پابندی ہے اس کے لیے کہ وہ پردے میں رہے گی، وہ اپنے ہتھیلیوں کو کھول سکتی ہے، پاؤں کو کھول سکتی ہے اور اپنا چہرہ کھول کے رکھے گی، الا یہ کہ ایسی جگہ نماز پڑھ رہی ہے جہاں پہ کچھ اجنبی لوگ بھی ہیں تو وہاں پہ اہلیل میں لکھا ہے کہ عورت چہرہ ڈھک کے نماز پڑھے۔ تو یہ ہے، چہرہ ہے، ہاتھ ہے، قدم ہے، یہ سب چیزوں کے بارے میں کہ وہ کھول لے، لیکن یہ کہ بازو ہاف آستین بازو کھول کے نماز پڑھے تو یہ تو بہت ہی بے حیائی والی بات ہے، ایک عورت کے لیے قطعا یہ مناسب نہیں ہے۔ نماز پڑھنا تو دور کی بات ہے، عبادت سے باہر بھی اس طرح سے کہیں جانا بیٹھنا لوگوں کے سامنے یہ اس کے لیے درست نہیں ہے، اس لیے اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ اگر اس حالت میں کوئی عورت نماز پڑھتی ہے اس کی نماز باطل، اس کی نماز نہیں مانی جائے گی، اسے پھر سے نماز پڑھنا چاہیے۔ بھائی صاحب کا دوسرا سوال یہ ہے کہ ایک عورت چوڑی پہن کر نماز پڑھ سکتی کہ نہیں، چوڑی پہنے گی اور رکو سجدے میں جائے گی، آواز پیدا ہوگی تو نماز پڑھ سکتی کہ نہیں؟ تو دیکھیے، چوڑی پہننا، زیورات پہننا یہ عورت کے لیے جائز ہے، چاہے وہ نماز کی حالت میں ہو یا غیر نماز کی حالت میں ہو، بلکہ نماز کی حالت میں بھی کچھ روایات ایسی ملتی ہیں جس سے اشارہ ملتا ہے کہ خواتین صحابیات زیورات پہن کے نماز پڑھتی تھیں، جیسے کہ صحیح بخاری وغیرہ کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کے دن خطبہ دیا، پھر خواتین کے پاس آئے اور ان کو الگ سے خطاب کیا، صدقے پر ان کو ابھارا تو خواتین نے صدقہ دینا شروع کیا، اور اسی روایت میں ملتا ہے کہ خواتین کے ہاتھ ان کے بالیوں کی طرف بڑھے اور وہ زیورات اتار اتار کے دینے لگے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ صحابیات رضی اللہ عنہن وہ بھی زیورات پہن کے نماز پڑھتی تھیں، اس لیے زیورات یا جو بھی زیب و زینت کی چیز ہے عورت پہن کر نماز پڑھ سکتی ہے، اب اس میں آواز آئے یا نہ آئے اس سے نماز پہ کوئی فرق نہیں پڑتا ہے۔ اس تعلق سے قرآن و حدیث میں، اسلام میں کوئی پابندی نہیں لگائی گئی عورت پر کہ کچھ وہ پہنتی ہے اس سے آواز آتی ہے۔ البتہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اگر وہ مردوں کے ساتھ نماز پڑھ رہی ہے، ایسی جگہ نماز پڑھ رہی ہے جہاں آگے مرد ہیں پیچھے عورت ہے، ان کے ساتھ میں نماز پڑھ رہی ہے، تو وہاں اس کے زیورات سے اگر آواز پیدا ہوتی ہے اور کسی کی توجہ اس کی طرف جاتی ہے تو وہاں اس کو منع کر سکتے ہیں کہ وہاں وہ اس کا احتیاط کرے، لیکن اکیلے پڑھ رہی ہے، گھر میں پڑھ رہی ہے اور تھوڑی بہت آواز آ رہی ہے یا نہیں آواز آ رہی ہے تو اس سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس سے نماز فاسد نہیں ہوگی۔ تو خلاصہ یہ کہ اگر چوڑی پہن کر کوئی عورت نماز پڑھ رہی ہے اس کی نماز ہو جائے گی، اس سے اس کی نماز پر کوئی فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ اس تعلق سے قرآن و حدیث میں کوئی پابندی عورت پر نہیں لگائی گئی ہے۔ امید ہے کہ آپ کا جواب مل گیا ہوگا۔ آگے بڑھتے ہیں، اگلا سوال دیکھتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میرا سوال ہے کہ کیا بدعتیوں سے رشتہ توڑ سکتے ہیں؟ اگر بدعتی رشتہ دار ہے تو اس سے رشتہ رکھنا کیسا ہے، اس کے بارے میں بتا دیجئے۔ میرا نام محمد سیف ہے، میں پیلی بھیت سے ہوں۔ یہ ایک بھائی صاحب ہیں، یہ کہتے ہیں کہ کیا بدعتیوں سے رشتہ توڑ سکتے ہیں؟ تو دیکھیے، رشتہ آپ کسی سے بھی نہیں توڑیے، رشتہ توڑنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بدعتی تو جانے دیں، اگر وہ کافر ہے، مشرق ہے، تو بھی آپ کو ان سے رشتہ نہیں توڑنا چاہیے۔ اس دنیا میں رشتوں کے جو تقاضے ہیں ان کو پورے کرنے چاہیے، گرچہ وہ مشرق ہیں، کافر ہیں، تو دنیا کے اعتبار سے آپ ان کے ساتھ حسن سلوک کریں گے، رشتہ داری نبھائیں گے، خاص طور سے اگر والدین ہیں، ماں باپ ہیں اور وہ اسلام پر نہیں ہیں، بدعت تو جانے دیجیے، وہ اسلام پر ہی نہیں ہیں، تو بھی ان کے ساتھ دنیا میں اچھا سلوک کرنا ہے۔ ہاں، اگر وہ آپ کو شرک وغیرہ کی تعلیم دے، شرک وغیرہ کا حکم دے تو ان کی اطاعت نہیں کرنی ہے، باقی دنیا میں ان کے ساتھ اچھے سے پیش آنا ہے، یہ جو رشتہ ہے اس کا خیال رکھنا ہے۔
तो भाई बिदअती तो जाने दीजिए, काफिर मुशरिक है और वो हमारे रिश्ते में आता है, तो उसका भी ख्याल रखना चाहिए रिश्तेदारी का। जब मौका पड़े उसकी मदद की और उसके साथ सिला रहमी की तो वो कोशिश जारी रहनी चाहिए उसके साथ। और यही मामला बिदअतियों के साथ भी है, बिलखसूस बिदअती हजरात तो कलमा गो भी होते हैं, कलमा पढ़ते भी हैं, तो कलमा पढ़ रहे हैं, मुसलमान हैं, हम उनको बिदअती कह रहे हैं, मुसलमान मान रहे हैं, तो जब हम उनको मुसलमान मान रहे हैं तो उनसे क़तई ताल्लुक़ की तो कोई गुंजाइश नहीं, कोई बुनियादी नहीं। तो जो लोग भी इस तरह की बात करते हैं ना कि कोई बिदअती है उससे क़तई ताल्लुक़ कर लो, बिल्कुल बेकार बातें। कुरान और हदीस में ऐसा कहीं भी नहीं है कि रिश्ता किसी से काट लो, कोई बिदअती कर रहा है ये कर रहा है रिश्ता उससे काट लो। हाँ ये बात है कि अगर कोई कुरान और हदीस के खिलाफ जा रहा है और आपके यानी आप अगर रिश्ता काटें, ऐसी कोई धमकी दें और आपकी इस धमकी से उस पर कोई असर पड़ने वाला हो या दूसरे पर कोई असर पड़ने वाला हो, कोई मैसेज जाने वाला हो, तो आप ऐसा कोई इकदाम कर सकते हैं। जैसे मुस्लिम अहमद वगैरह की रवायत है कि अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को इजाज़त दी कि मस्जिदों में आए, तो उनके बेटे ने कहा कि हम तो उनको मना करेंगे। तो उनके वालिद अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि मैं कहता हूँ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा है कि उनको मत रोको, जाने दो मस्जिद में, और दू कहता है कि हम मना करेंगे, तो अपने उस बेटे से बात ही नहीं किया। तो इस तरह से क़तई ताल्लुकी वो शख्स कर सकता है जिसको ये लगे कि हमारे ऐसे फैसले से कुछ फ़र्क पड़ेगा, कोई मैसेज जाएगा, कोई असर पड़ेगा, तो वो इस तरह के फैसले ले सकता है। लेकिन एक आम आदमी, हम और आप, कि अगर क़तई ताल्लुक़ कर लें तो ज़र्रा बराबर उस पर फ़र्क पड़ने वाला नहीं, और हम कहें कि वो बिदअती है इससे क़तई ताल्लुक़ करेंगे, तो ये बहुत ही गलत बात है, बहुत ही गलत बात है। हमारे अंदर कुछ भी असर नहीं है कि अगर हम उससे क़तई ताल्लुक़ कर लें तो वो सुधर जाएगा। इसके बावजूद भी क़तई ताल्लुक़ करना ये तो बहुत बड़ी हिमाकत है, बहुत बड़ी बेवकूफ़ी वाली बात है। बल्कि ताल्लुक़ को तो और मज़बूत करना चाहिए, बिदअतियों से ताल्लुक़ और मजबूत करना चाहिए, उनके साथ उठना बैठना चाहिए ताकि आपका असर वो कबूल कर सकें, आप उनको समझा सकें। हाँ, अगर आपको लगता है कि हमारी मालूमात कमज़ोर है, हमको कोई ख़तरा हो सकता है, तो चलो आप उनके साथ ना उठे बैठे अलग मसला है। लेकिन एक आदमी जो दीन का जानकार है, अकीदे में पुख्ता है और उसके रिश्तेदार बिदअत में मुतला है, तो उसे तो फिक्र करनी चाहिए ना, रिश्ता काटने के बजाय उसे फिक्र होनी चाहिए कि उनके साथ जाए, उठे बैठे उनको समझाए बताए। तो बिदअत करने की वजह से ये कहना कि रिश्ता काट लें, उनसे बिल्कुल अलग हो जाएं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। और एक बात आखिर में मैं बार बार कहता रहता हूँ कि लोग इस तरह की जो पुरतशद्दुद बातें करते हैं, लड़ाई झगड़े वाली बातें करते हैं, क़तई ताल्लुक़ करने वाली बातें करते हैं, ये सिर्फ चंद मसाइल में करते हैं, और जहाँ खाने पीने की बात आ जाती वहाँ ये सब भूल जाते हैं। मिसाल के तौर पर विरासत का मसला है, अगर एक बाप मर गया वो बिदअती था, तो बच्चा वो कितना बड़ा अपने आप को मुवाहिद कहे कि मैं तौहीद वाला हूँ, मैं फलाना हूँ, धमाका हूँ, ये हूँ, वो हूँ, वो कभी ये नहीं कहेगा कि हमारे अब्बा तो बिदअती थे, उनके माल में मेरा हिस्सा कैसे बनेगा, वहाँ वो हिस्सा लेगा। तो यहाँ इसको ये फतवा नहीं याद आएगा कि वो बिदअती थे और उनका माल मैं कैसे ले रहा हूँ। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि उसके माल में बेटे का हिस्सा नहीं, बिल्कुल नहीं, हिस्सा है, लेकिन तशद्दुद की बात कर रहा हूँ कि यहाँ पे बेटा उस तशद्दुद का मुजाहरा नहीं करता जो दूसरे मामले में करता। और ये बाप बेटे की मिसाल से हटकर एक दूसरी मिसाल देखें, हमारे मोहल्ले में बहुत सारे लोग होते हैं बिदअती, जो उन्होंने गोश्त की दुकान खोल के रखी है, कोई बकरे का गोश्त बेचता है, कोई मुर्ग वगैरह बेचता है, चिकन बेचता है, तो ऐसे लोगों के यहाँ से हम आँख बंद करके गोश्त खरीद के ले जाते हैं। यहाँ ये नहीं देखते हैं कि ये बिदअती है, फलाने है, धमाके है, बिल्कुल मसला खाने का ना, पेट का। तो जब माल का मसला आता है, खाने पीने का मसला आता है, तो वहाँ कोई नहीं है, वो बिदअती है, कैसा है, फला है, कुछ भी नहीं, बस माल है आने दो, खाने की चीज़ें बस आने दो। हाँ, सिर्फ फितना फसाद की जहाँ बात हो, जहाँ फितना बरपा करना हो, जहाँ आग लगानी हो, वहाँ ये फतवा ले आएंगे, नहीं वो बिदअती है, उससे ताल्लुक काट के रखो, उसके साथ नहीं बैठना चाहिए। ये जब आग लगाने वाली बात हो, जहाँ आग लगाना हो, लोगों के अंदर इश्तियाल पैदा करना हो, लोगों को लड़ाना हो, वहाँ इस तरह के फतवे, नहीं वो बिदअती है, उसके पीछे नमाज नहीं की, ये सब वगैरह। और जहाँ पैसा लेना हो, ऐठना हो या खाना हो, वहाँ ये सब फतवे याद नहीं आते। तो इस हद तक तशद्दुद नहीं होना चाहिए। हाँ, इतनी बात है कि अगर कोई आदमी बहुत मुत्तकी परहेजगार है,
और उसका बहुत बड़ा असर है, वो किसी विदेशी का बायकॉट करे और लगता है कि इसके बायकॉट से वो सुधर जाएगा तो वो कर सकता है। या कोई आदमी अकीदे में और अमल में इतना कमज़ोर है कि उसको अंदेशा है कि मैं उसके साथ बैठूंगा तो ऐसा ना हो कि उसके असरात मेरे अंदर आ जाएं, तो चलो वो इज्तनाब करता है तो समझ में आता है। लेकिन ऐसा आम जाब्ता पेश करना कि नहीं बिदअतियों के साथ नहीं उठना बैठना चाहिए, ये बहुत गलत बात है, इसकी कोई गुंजाइश नहीं। उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अस्सलामु अलैकुम जी, मेरा सवाल ये है कि मूसा और हारून और खिजर अलैहिस्सलाम और मूसा के जो ससुर थे, क्या एक जमाने में चार नबी एक साथ चार तरफ दावा देते थे, क्या इस तरह की घटनाएं वार है? मेरा ये सवाल है, क्या ये सही है? ये एक भाई साहब का सवाल है, कह रहे हैं कि क्या एक जमाने में चार नबी थे और अलग अलग जगह दावत तब्दील करते थे। तो मेरे भाई, बार बार ये कहा जाता है कि ऐसे सवालात ना करें जिनके जानने का कोई फायदा नहीं है, कोई मतलब नहीं है। ऐसे सवालात करें जिनका ताल्लुक अमल से है। अब एक वक्त में चार नबी थे इस दुनिया में या 40 थे, उससे आपको क्या मिल जाएगा, इससे आपको क्या फ़ायदा हासिल होने वाला है? तो इस तरह के सवालात आप यहाँ पे ना पेश करें। इसकी क्या हकीकत है, अल्लाह आलम। एक वक्त में चार नबी भी हो सकते हैं, 10 नबी भी हो सकते हैं, होने को तो कुछ भी हो सकते हैं, क्योंकि पुराने ज़माने में एक नबी पूरी दुनिया के लिए नहीं होते थे, अलग अलग इलाकों के लिए अलग अलग अंबिया अल्लाह ताला भेजता था। तो ये मुमकिन है कि एक वक्त में एक से जायद नबी हों, ये मुमकिन है, इससे इनकार नहीं है, लेकिन इससे कोई फ़ायदा हासिल होने वाला नहीं, इसलिए इस तरह के सवाल नहीं करना चाहिए। उम्मीद है कि ये बात आपके लिए वाजे हो गई। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। काबिल कदर मुफ्ती साहब, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। दीनी मसाइल में इख्तलाफ होना तो कोई बहुत बुरी बात नहीं है, ये सीधी बात है, नफरत की बात नहीं है, ये इस्लाम के इब्तदाई दौर में भी हुआ करता था, मगर मिल्लत कभी फिरकों में नहीं बटी, असलियत में कभी जन्म नहीं लिया। बताइए आलिमों की बाटी हुई असलियत से मिल्लत कैसे पाक हो? आज दौरे हाजिर में उल्मा हजरात ही असबियत को बांट रही हैं। आज एक बच्चे से मदरसाई के मैंने कहा कि मौलाना मौदूदी साहब का कुरान बड़ा आसान है, उसको खरीदे लेते हैं, तो उसने कहा नहीं, अकीदा उनका खराब था। आखिर में तो उन्हें यहाँ था, मैंने कहा क्या वो काफिर थे? उनका हाँ वो काफिर थे। अस्तगफरुल्लाह, आप मिल्लत को हिदायत दीजिए, आप बड़े अच्छे समझाते हैं। वो आखिर दावाना, ये एक चचा साहब हैं, अक्सर इनके सवालात आते रहते हैं, शायद आवाज़ जानी पहचानी लग रही है, और सवालात में इनकी तरफ से नसीहत भी होती है। ये सवाल भी कुछ ऐसा है, कहते हैं कि आलिमों की बाटी हुई असबियत है, ये कब ख़त्म होगी? एक मिसाल भी पेश किया इन्होंने कि किसी को मशवरा दिया कि मौलाना मौदूदी साहब का जो तर्जुमा वो तफसीर कुरान की तफसीर पढ़ें, तो किसी ने कहा कि भाई उनका तो अकीदा ख़राब है, नहीं पढ़ना चाहिए, बल्कि उनको काफिर भी कह दिया। तो देखिए, काफिर की बात तो गलत है, तकफीर तो नहीं करना चाहिए, लेकिन ये बात अगर किसी ने कही है कि उनके अकीदे में ख़राबी थी, तो ये तो मुसलमा हकीकत, इसको तो मानना चाहिए। जो अल्लाह ताला की सिफात से मुतलिक आयात हैं, अल्लाह ताला के हाथ है, अल्लाह ताला के आँख है वगैरह वगैरह, इन आयात की उन्होंने तावील कर दी है, और ये सलफ़ का अकीदा नहीं है, ये चीज़ सलफ़ के अकीदे के खिलाफ है। तो ये जो ख़राबी है उनके अकीदे में, तो इसको कोई बयान कर रहा है और मुतनब्बे कर रहा है और वार्न कर रहा है कि ये चीज़ उनकी तफसीर में गलत है, तो इसमें तो कोई हर्ज की बात नहीं, बल्कि ये तो बताना चाहिए। अगर कोई आदमी उनकी तफसीर पढ़ने का शौक़ रखता है और उसको ये सब चीज़ें नहीं पता है, तो जाहिर है कि वो अकीदे के बाब में गुमराह हो सकता है, एक गलत रुख पर जा सकता है। अहले सुन्नत वल जमात का जो अकीदा है सिफात के बारे में, उनसे वो हट सकता है। और भी बहुत सारी बातें हैं उस तफसीर में, तो उस तफसीर में जो कमियाँ हैं, कोताहियाँ हैं, जो गलतियाँ हैं, अकीदे की जो खराबियां हैं, अगर कोई उनकी निशानदेही करता है, तो इसमें कोई हर्ज की बात नहीं। हाँ, ये और बात है कि हम उनकी तकफीर नहीं करते, लेकिन अगर एक आम आदमी जिसको बहुत ज़्यादा मालूमात नहीं है, वो इस तरह की तफसीर पढ़ने बैठता है, तो उसको कोई समझाए तो वो गलत नहीं कर रहा है। हाँ, कोई आलिम है जिसका अकीदा पहले से मजबूत है, वो उनकी तफसीर उठाता है कि भाई इन्होंने भी एक मेहनत की है, एक काम किया है, चलो देखते हैं इनसे भी कुछ सीखने को मिलता है कि नहीं, तो अच्छी बात है, पढ़े। हम कहाँ कहते हैं कि वो मौलाना साहब की तफसीर ना पढ़े या किसी की ना पढ़े। तो जिसको रसूख हासिल है और जिसका इल्म पुख्ता हो चुका है, मजबूत हो चुका है, वो पढ़ रहा है तो कोई मसला नहीं। लेकिन एक मुब्तदी तालिबे इल्म,
जो बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं हुआ है इल्मी तौर पर, तो उसे ऐसी किताबों का मुताला नहीं करना चाहिए जिसमें अकीदे की खराबी हो, जिसमें अहादीस की हुज्जियत से मुतलिक गोलमोल बातें हों, या जिसमें अहादीस की तख़फीफ का मसला हो। इस तरह की किताबें उसको नहीं पढ़ना चाहिए, ठीक है। तो ये मामला है इस हद तक जो हकायक हैं उनको तस्लीम करना चाहिए। और ये जो आपने कहा कि ये उलमा की बाटी हुई असबियत है, पहले भी इख्तलाफ होते थे उसमें फिरके नहीं थे, ऐसा नहीं। देखिए सहाबे कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम के दौर में भी इख्तलाफ हुआ, और बाद में जब इख्तलाफ हुआ और एक गिरोह पैदा हुआ जो बहुत ज़्यादा गुलू करता था बाद सहाबे कराम के बारे में, अहले बैत के बारे में बहुत ज़्यादा गुलू करता था, बल्कि अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को खुदा मानता था, उनकी इबादत की बात करता था, उलूहियत के दावे करता था, तो ऐसे लोगों को गुमराह कहा उस वक्त के सहाबे कराम ने, उस वक्त के मुसलमानों ने गुमराह कहा, बल्कि बाद को टाइटल भी दिया, अहले तशय्यो का टाइटल दिया, किसी को खवारिज का टाइटल दिया और अपने आप को अहले सुन्नत का टाइटल दिया। तो जब कुछ लोग इख्तलाफ पैदा करें और अलग अकीदा और अलग मनहज लेकर एक ग्रुप बना लें, एक जमात बना लें, तो लोगों को आगाह करने के लिए उस जमात का टाइटल रखना, उसको नाम देना भी बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि ये नाम हम हटा दें, मिटा दें, ये सब मुसलमान, सब मुसलमान, ये कौन नहीं कहता मुसलमान नहीं है, दीन के एतबार से सब मुसलमान हैं, लेकिन मनहज तरीका सबका अलग अलग है, और इस एतबार से जो अलग अलग ग्रुप हैं उन ग्रुप की दर्जाबंदी और उनका नाम होना चाहिए, उनको टाइटल देना चाहिए, ताकि लोगों को पता चले कौन क्या है, अल्लम गल्लम नहीं। ये टाइटल बहुत ज़रूरी है। आप देखिए सहाबे कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम के दौर में जब दीन का इख्तलाफ नहीं था, मनहज का इख्तलाफ नहीं था, अकीदे का इख्तलाफ नहीं था, मसला ये था कि बाद सहाबा से अफजल है, सहाबा की बाद जमात बाद सहाबा की जमात से अफजल है। तो इस अफजलियत को हाईलाइट करने के लिए और बताने के लिए अलग अलग सहाबा को और सहाबा में अलग अलग ग्रुप को टाइटल दिया गया, किसी को अंसार कहा गया, किसी गिरोह को महाजरीन कहा गया, किसी गिरोह को अहले बदर कहा गया। ये टाइटल क्यों दिए गए? ताकि ये लोग सहाबे कराम की जमात में नुमाया रहें, इनको हाईलाइट किया जा सके, ताकि बाद में आने वाले ये ना समझे कि ये सारे सहाबा बिल्कुल एक जैसे थे, एक ही मकाम मर्तबे के थे, नहीं, जो उनमें तफावत है मकाम का मर्तबे का, ये तफावत लोगों के सामने रहे। तो इस तफावत को सामने रखने के लिए, बताने के लिए टाइटल दिए गए। सब मुस्लिम थे ना, लेकिन अंसार, फिर मुहाजरीन, फिर अहले बदर, ये टाइटल क्यों दिए गए? ग्रुप के टाइटल है, ये टाइटल इसलिए दिए ताकि इस ग्रुप की जो ये खास क्वालिटी है ये लोगों के सामने वाजे रहे। आज मसला सिर्फ फजीलतों का नहीं है, आज इख्तलाफ इस हद तक जा चुका है कि लोगों का मनहज अलग हो गया, लोगों का मसलक अलग हो गया, लोगों का किताब सुन्नत से इस्तदलाल इस्तिंबात का तरीका अलग हो गया, हत्ता कि कुरान और हदीस को वही और थाटी मानने का जो मेयार है वो भी ख़त्म हो गया, बल्कि कुछ लोग तो हदीस के मुनकिर भी हो गए, कुछ लोग अकल से कुरान हदीस को समझने वाले हो गए। इतने शदीद इख्तलाफात और धड़ल्ले के साथ बिदअत को करने वाले, शिर्क को करने वाले, ये सब आ गए, इतने सारे इख्तलाफात, इतनी अलग अलग पार्टियां, तो ऐसे दौर में तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि इन सब को टाइटल दिया जाए, इन सब को नाम दिया जाए। अगर इन्होंने खुद अपने आप को नाम दिया है, वो नाम अगर इनके मुताबिक है वो नाम रखा जाए, या कोई अलग से कोई टाइटल दिया जाए, ताकि लोगों को पता चले कि कौन क्या है। ये टाइटल मिटा के, ये मसलकी नाम हटा के सिर्फ मुस्लिम बोल के सबको गोलमोल कर देना, ये इस्लाम की मंशा नहीं है, ये अल्लाह इसके रसूल की तालीम नहीं है, बल्कि लोगों को मुतारफ करना चाहिए, लोगों के चेहरों पर जो नकाब है वो हटानी चाहिए और जो सही पहचान है वो सामने रखना चाहिए। इसलिए सिर्फ मुस्लिम, सिर्फ मुस्लिम, सिर्फ मुस्लिम, ये बहुत बड़ा फितना है, ये हकीकत को छुपाने वाली बात है। सही बात यह है कि जिसका भी जो नाम है, जो पहचान है, उस पहचान के साथ वो आगे बढ़े, ताकि लोगों को पता चले किसका मनहज क्या है, किसका तरीका क्या है। हर आदमी कहे मैं मुस्लिम हूँ, अब एक आदमी कहीं रोड पर मिल गया, अब उससे कोई पूछे कि भाई तुम कौन हो, वो कहता मैं मुस्लिम हूँ, अब अगर पूछे नहीं मनहज के एतबार से क्या हो, मसलक के एतबार से, वो कुछ नहीं बताएगा, बताइए उसका कोई तारुफ हो सकता? कोई तारुफ नहीं हो सकता। हत्ता कि खुद को मुस्लिम कहने वाले भी अलग अलग गिरोह पैदा हो गए हैं, बहुत सारे लोग हैं, ताज्जुब की बात है कि बहुत सारे लोग हैं जो इस दावत को लेकर उठे हैं कि अपने आप को सिर्फ मुस्लिम कहना चाहिए।
लेकिन इसमें भी गिरोहबंदी हो चुकी है और कोई खास नाम जब आता है तब पता चलता है ये कौन वाला मुस्लिम है। जैसे एक फिरका जमातुल मुस्लिमीन वाला, वो कहीं टकरा गया आपको, नहीं मुस्लिम है, सिर्फ मुस्लिम है, तो अभी वो चौंकेगा ये कौन है, ये सिर्फ मुस्लिम है, ये कि फला बर्दर वाला मुस्लिम है, ये वाला मुस्लिम है, फला इंजीनियर वाला मुस्लिम है, फला फलाने वाला मुस्लिम है, बहुत सारे मुस्लिम की जमातें, मुस्लिम नाम की कई जमातें कई फिरके वजूद में आ चुके हैं। तो एक आदमी चौंकता है तो और सवालात करता है, और भले अपने आप को सिर्फ मुस्लिम बोलता है ना, लेकिन वो खोदता है और खोद खोद के बहरहाल जब उसको पता चल जाता है कि ये इस ग्रुप का है, जमाती मुस्लिमीन वाला है, या फला इंजीनियर के ग्रुप का है, या फला डॉक्टर के ग्रुप का है, या फला बर्दर के ग्रुप का है, ये सब अपने आप को क्या कहते हैं, मुस्लिम कहते हैं। लेकिन मुस्लिम कहने के बावजूद भी ये मसूद साहब का अलग ग्रुप है, ये फला इंजीनियर साहब का अलग ग्रुप है, ये फला डॉक्टर साहब का अलग ग्रुप है, ये फला बर्दर साहब का अलग ग्रुप, सबके अलग अलग ग्रुप, अलग अलग मनहज, अलग अलग तरीका, अलग अलग फिक्र। तो आदमी टटोलता है और जब पहचानता है, सही से उसकी पहचान होती, तब वो समझ पाता है कि हाँ ये किस ग्रुप का है। समझ, ये तो हाल है उन लोगों का जो सिर्फ अपने आप को मुस्लिम कहते हैं। तो इस पहचान की जरूरत होती है। तो ऐसे जितनी भी जमातें बनी हैं, जितने भी फिरके बने हैं, जितने भी गिरोह बने हैं, इन सब को एक नाम देना और इन सब को एक टाइटल देना बहुत जरूरी है। इज्तमाही तौर पर सबको मुस्लिम कहें कोई मसला नहीं, लेकिन इनके अकीदे को, इनके मनहज को, इनके तर्ज फिक्र को, तर्ज इस्तदलाल को, इनकी दावत को, इनके मिशन को नुमाया करने के लिए टाइटल देना जरूरी है, ताकि पता चले कौन कितने पानी में है, किसका क्या मकाम है, कौन किस ब्रांड का है। देखिए मैं मिसाल देता हूँ, जैसे मोबाइल है, तो मोबाइल की बहुत सारी कंपनी है, बहुत सारी किस्में हैं। अब कोई एप्पल है, सैमसंग, MI, कितने सारे नाम हैं देखिए आप। अब अगर लोग कहें कि नहीं नहीं ये सारे नाम हटा दो, सिर्फ एक ही वर्ड बोलो, मोबाइल मोबाइल मोबाइल, अब चाहे वो एप्पल का मोबाइल हो, चाहे छोटी कंपनी का मोबाइल हो, कैसा भी, सब एक ही नाम रखो मोबाइल। दुकान पे जाओ मोबाइल खरीदने के लिए, क्या चाहिए भाई मोबाइल, कौन सी कंपनी, कंपनी बनी कुछ नहीं, मोबाइल बोलो ना, मोबाइल चाहिए आपको, बताइए दुनिया इसको मानेगी, नहीं मानेगी। क्यों? इसलिए कि मोबाइल की अलग अलग कंपनी, अलग अलग ब्रांड, अलग अलग क्वालिटी है। तो एक कंपनी अलग क्वालिटी की मोबाइल बनाती है, एक अलग क्वालिटी की बनाती है, सबका अलग अलग ब्रांड है और अलग अलग माल है, अलग अलग उसकी खसूसियात है। इसलिए नाम दिया जाता है, ताकि नाम सुनते ही आदमी समझ जाए कि ये किस क्वालिटी की चीज़ है। ऐसे ही जब आज के दौर में इस्लाम के मानने वाले अलग अलग फिरकों में बढ़ चुके हैं, अलग अलग तौरों तरीक़ों को अपना लिया है, उनके मनहज में, मसलक में, हर जगह उनका इख्तलाफात है, तो उनको भी टाइटल देना ज़रूरी है, ताकि पता चले कि असली इस्लाम पर कौन है। अल्लाह इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जो इस्लाम था, उस पर चलने वाला कौन है, और उसके बाद अलकरब फलकरब, कौन ज़्यादा करीब है इस्लाम से, उसके बाद कौन ज़्यादा करीब है और कौन सबसे ज़्यादा दूर है। टाइटल देना ज़रूरी है, ताकि पता चले, ताकि लोगों को मालूम हो कि सही क्या है, गलत क्या है। जैसे हदीस का मसला भी ले लें आप, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में हदीस सिर्फ बोला जाता था, हदीस, उसमें सही ज़ईफ़ ये नहीं बोला जाता था, हदीस बोला जाता, हदीस। आप सल्लम अपनी बातों को हदीस कहते थे, सुनन अबी दाऊद वगैरह की रवायत थी। जो बातें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नहीं हैं, आपकी तरफ मंसूब की गई हैं, उनको भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस का नाम दिया। तो उस दौर में हदीस एक लफ्ज़ इस्तेमाल होता था, लेकिन आज चूँकि लोगों ने बहुत सारी हदीसें गढ़ी हैं, अपनी तरफ से बनाई हैं, लोगों के अकवाल को हदीस बना दिया वगैरह वगैरह, तो ज़रूरत महसूस की गई कि अब हदीस के साथ भी एक टाइटल जोड़ा जाए, सही का, ज़ईफ का, मकबूल का, मरदूद का। तो मुहद्दिसीन पैदा हुए और उन्होंने काम किया और हदीस को एक टाइटल दिया, सही या ज़ईफ। जाहिर है कि अहद रिसालत में तो हदीस का ये टाइटल नहीं था, सही ज़ईफ। अब अगर ये टाइटल हटा दें और कहें नहीं कोई भी हदीस है लो अमल करो, तो भाई उसमें सच्ची हदीस क्या है, झूठी हदीस क्या है, एक आम आदमी को कैसे पता चलेगा, कैसे पता चलेगा उसको, क्योंकि अब मनगढ़ंत हदीसें भी आम कर देगी ना, तो उन हदीसों को जो घड़ी हुई हैं, उन हदीसों से जो सही हैं, उनसे अलग कैसे किया जाएगा, तो उसको टाइटल देने की ज़रूरत है। तो ऐसे ही जब मनगढ़ंत ख्यालात, मनगढ़ंत अकायद, मनगढ़ंत सोच को लेकर कुछ लोग वजूद में आ गए, अपनी जमात बना ली, तो अब उनको भी हाईलाइट करना ज़रूरी है, उनको भी टाइटल देना ज़रूरी है, ताकि लोगों को पता चले कि ये कौन लोग हैं, सही कौन है, गलत कौन है। तो आप जो ये कह रहे हैं कि पहले भी इख्तलाफ थे तो फिरके नहीं थे, तो ऐसा नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में यकीनन इख्तलाफ नहीं थे, लेकिन उस दौर में फजीलतों का तफावत था,
उस बुनियाद पर भी अलग अलग ग्रुप का अलग अलग टाइटल दिया गया है। और बाद में तो बाकायदा फिक्र का इख्तलाफ हुआ, सियासी इख्तलाफात हुई, तो उस वक्त इख्तलाफात का जो नतीजा रहा उस एतबार से जो अलग अलग गिरोह वजूद में आए उनका भी नाम दिया गया, उनका टाइटल खवारिज कहा गया, अहले सुन्ना का टाइटल आया, अहले तशय्यो का टाइटल आया। और बाद में जैसे जैसे और ग्रुप बनते गए जो है उनको टाइटल मिलता गया। तो ये टाइटल देना कोई बुरी बात नहीं है बल्कि बहुत ज़रूरी है, सच्चाई को हाईलाइट करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि लोगों को टाइटल दिया जाए। और ये जो आपने कहा कि आलिमों की बाटी हुई असबियत है, तो ये बात याद रखें कि असबियत हमेशा बुरी नहीं होती, कभी कभी तो असबियत पर सवाब भी मिलता है। अगर कोई असबियत इस माने में दिखाता है कि कुरान और हदीस के जो मानने वाले हैं, कुरान और हदीस पर जो चलने वाले हैं, हम उनका सपोर्ट करेंगे, हम उनका समर्थन करेंगे, हम उनकी तायीद करेंगे, हम उनके अफकार की तरवीज करेंगे, अगर असबियत का ये माना है, और जो उनके लिए ख़तरा बनता है उनके ख़तरा से आगाह करेंगे, अगर असबियत का ये माना है तो इसमें कौन सी बुराई है। दरअसल सामने वाला इसी चीज़ को असबियत का नाम दे रहा होता है, इसी चीज़ को असबियत का नाम दे। देखिए, अगर असबियत का माना ये है कि एक आदमी ने कोई ग्रुप बनाया, अब वो महज ख़ानदान और महज ग्रुप के नाम पे असबियत पैदा करे कि भाई हमारा ये ग्रुप है, हमारा ये नाम है, अब हमारे अलावा किसी की कोई हैसियत नहीं है, तो ये एक ख़तरनाक और मज़मूम असबियत है। लेकिन असबियत जिस माने में लोग इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि आपने कहा उलमा की बाटी हुई असबियत है, तो इस तरह के जुमलों में जो असबियत का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है उसका जो माना होता है वो ये कि ये उलमा जो इस तरह की बात करते हैं ना कि कुरान और हदीस की तरफ पलटना चाहिए और फहम सलब की पाबंदी करना चाहिए और उनके जो फ़ज़ाइल हैं उनका जो मकाम मर्तबा है उनको बयान करना चाहिए, दूसरे फ़िरकों की जो गुमराहियाँ हैं वो बताना चाहिए, इसको ये लोग असबियत का नाम देते हैं। अगर ये असबियत है तो ये महमूद असबियत है, तो होना चाहिए, ये तो ज़रूरी है कि जो अगर हम हक के साथ हैं तो हक के फजाइल बयान करें और जो बातिल पर हैं, जो गलतियों पर हैं, उनके खतरा से लोगों को आगाह करें। तो ये उलमा की बाटी हुई असबियत नहीं है, उलमा ने कोई असबियत नहीं बाटी, ये नामुमकिन है, उलमा की बाटी हुई असबियत नहीं। ये जो बिदती हैं, गुमराह लोग हैं, ये लोग इस तरह की बात कर सकते हैं, लेकिन जो हकीकत में उलमा है, जिनको वाकई मानों में आलिम कहा जाता है, ये उलमा असबियत नहीं बांटते, ये उलमा हकायक को वाजे करते हैं और जो सही तालीम है, जो सही दीन है, उसकी नशरो इशात करते हैं। तो खुलासा ये है कि अगर मुसलमानों में अलग अलग फ़िरके बन गए तो अलग अलग फ़िरकों को टाइटल देना, नाम देना, ये बहुत ज़रूरी है और इसका नाम असबियत नहीं है। इसी तरह से जो जमात हक पर है, किताब सुन्नत पर है, उसने अपने अलग कायदा कानून, अलग जाब्ते नहीं बनाए हैं, तो वो जमात अगर अपने जो है मनहज की, अपने मसलक की तरवीज करती है, उसको सब पर फौकियत देती है, उसके फजाइल बयान करती है और दूसरों की जो गुमराहियां हैं उनको वाजे करती, इसका नाम भी असबियत नहीं है बल्कि ये चीज़ मतलूब है, ऐसा होना चाहिए। उम्मीद है कि इतनी वजाहतें आपके लिए काफ़ी होंगी। नाज़रीन, आगे बढ़ने से पहले हम फिर आपके सामने वाजे करते हैं कि अगर आप भी अपने सवाल हम तक भेजना चाहें, उनके जवाब मालूम करना चाहें, तो स्क्रीन पर जो नंबर शो हो रहा है इसे नोट फरमा लें। इस नंबर पर आप अपने सवाल भेज सकते हैं, वीडियो में, ऑडियो में या तहरीरी शक्ल में लिखकर। लेकिन याद रहे कि जो सवाल हमको वीडियो और ऑडियो में मौसूल होते हैं, हम जवाब के लिए उन्हें पहले चुनते हैं। सवाल पूछते हुए ध्यान रहे कि आपका सवाल मुख्तसर हो, आपका सवाल बामकसद हो, और सवाल पूछते हुए अपना नाम और पता भी बताने की कोशिश करें। इन चीज़ों का ख्याल करते हुए अगर आपके सवाल हम तक आएंगे तो हमारी पूरी कोशिश होगी कि उनके जो सही जवाब हो सकते हैं वो आप तक पहुँचाएँ। नाज़रीन, आगे बढ़ते हैं, कुछ और सवाल हमारे पास हो, देखते हैं अगला सवाल। अस्सलाम वालेकुम। एक सवाल था, सजदा करते वक्त एड़ियों को मिलाना चाहिए या नहीं, क्योंकि एक रवायत है बहकी की, उसे बता रहे हैं कि एड़ियों को मिलाना चाहिए सजदे करते वक्त, थोड़ा वजाहत कीजिए। भाई साहब का सवाल है कि सजदे के वक्त दोनों एड़ियों को मिलाना चाहिए कि नहीं मिलाना चाहिए, एक रवायत है जिसकी तरफ भाई साहब ने इशारा किया है। तो देखिए, ये रवायत ऐसी है जिसे शेख अलबानी रहमतुल्लाह ने सही करार दिया है और भी बाज़ लोगों ने इसको सही करार दिया है। तो जिन उलमा ने इसको सही करार दिया है वो इसी बात को मानते हैं कि दोनों एड़ियों को सजदे के दौरान मिला लेना चाहिए। शेख इब्ने उसैमीन रहमतुल्लाह ने तो एक सही हदीस से भी इस्तदलाल किया है, जो रवायत है आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की, कि उन्होंने अंधेरे में अपना हाथ उठाया तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों पैर पर उनका हाथ पड़ा, दोनों पैर,
तो ये जो हदीस में है कि दोनों पैर दोनों कदम पर हाथ पड़ा और आप सजदे की हालत में थे, तो शेख इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि ये तभी मुमकिन है जब दोनों पैर मिले हुए हों, दोनों पैर मिले हुए हों तब हाथ पड़ सकता है। तो एक तो वो हदीस है जिसकी तरफ आपने इशारा किया, और दूसरा ये सही हदीस, उस हदीस के बारे में तो इख्तलाफ है सही है या ज़ईफ़ है, लेकिन ये हदीस तो बिल इत्तेफाक सही है, इसकी सेहत में कोई कलाम नहीं है। अलबत्ता इस्तदलाल से, जो शेख इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह का इस्तदलाल है, उससे किसी को इख्तलाफ हो सकता है। तो देखें, शेख अल्बानी रहमतुल्लाह की एक राय है जो हदीस बहुत ही क्लियर है सरी है, और दूसरी तरफ शेख इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह का एक इस्तदलाल है। इन दोनों को सामने रखते हुए अगर कोई इस पर अमल करता है तो उस पर कोई नकीर नहीं करनी चाहिए, ठीक है। अगर कोई अमल करता है तो शेख अल्बानी रहमतुल्लाह, ये भी बहुत बड़ा नाम है, तो एक आदमी जो इल्मे रिजाल में मालूमात रखता है वो शेख अल्बानी रहमतुल्लाह की तसी से इख्तलाफ करे, उसे इख्तलाफ का हक है। एक शख्स जो इस्तदलाल इस्तिंबात की सलाहियत रखता है, आलिम है, वो शेख इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह से इख्तलाफ करे, कर सकता है। लेकिन अगर एक शख्स इल्मे रिजाल में मालूमात नहीं रखता है, इस्तदलाल इस्तिंबात की सलाहियत से भी महरूम है, वो शख्स अगर वो शेख अल्बानी और शेख इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह के फतावा को सामने रखते हुए उस पर अमल कर रहा है तो उसका अमल दुरुस्त है, उस पर कोई नकीर नहीं होनी चाहिए, वो अमल कर रहा है उसको इसका हक है। बाकी अगर किसी की तहकीक में ऐसा लगता है कि वो शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने जिस रवायत को सही करार दिया वो सही नहीं है, जैसे कि बाद लोगों की तहकीक है, तो ठीक है, वो उसको ना माने। और ऐसे ही शेख इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह का जो इस्तिलाल है उसको भी कोई नहीं मानता, तो ठीक है, उसकी मर्जी। ये बहुत ही क्लियर बात है, नहीं मतलब दो और दो चार की तरह से बिल्कुल वाजे हो कि हम कहें कि नहीं नहीं इसको मानना ही है। तो अगर कोई इख्तलाफ करता है तो इख्तलाफ करे, उसका अपना मामला है, लेकिन हमारी राय में तो यही बात मुनासिब लगती है कि सजदे की हालत में दोनों कदम मिलाए जाए। शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने जिस हदीस को सही करार दिया है उसकी तहसीन की गुंजाइश है, वो हसन हो सकती है, और शेख इब्न उसैमीन रहमतुल्लाह का जो इस्तदलाल है उसमें भी किसी हद तक वज़न मौजूद है। दोनों को जब साथ में रखते हैं तो एक वज़न पैदा हो जाता है इस अमल के ताल्लुक से, इसलिए अगर ऐसा कोई अमल करता है तो हमारी नज़र में वो दुरुस्त है, उसमें कोई हर्ज की बात नहीं। उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। मेरी शॉप है कॉस्मेटिक की, उसमें बहुत सारे चीज़ में रखता हूँ, और किसी ने बोला कि बहुत कुछ इस चीज़ में हराम है, तो क्या ये काम करना सही है या गलत? अगर ये गलत है तो मैं इसे छोड़ना चाहता हूँ, अगर कुछ सही है तो आगे बढ़ना चाहता हूँ। ये भाई साहब ने किसी दुकान का जिक्र किया है, दुकान में पता नहीं क्या चीज़ है, कुछ लोग कहते हैं गलत है, बहुत वाजे नहीं है सवाल इनका। तो दुकान है उसमें कुछ गलत चीज़ है तो मशवरा दिया जा रहा है कि आप इसको छोड़ दो, तो क्या गलत है मेरे लिए तो वाजे नहीं हो सका सवाल सुन के। तो अगर वाकई कुछ गलत चीज़ है तो आपको नहीं वहाँ काम करना चाहिए, अगर सब ठीक ठाक है तो काम करना चाहिए, लेकिन क्या है वहाँ पे, दुकान पे क्या चीज़ बेची जा रही है, ये बहुत तो वाजे नहीं हो सका आपके सवाल से। इसलिए हम इजमाली तौर पर कहते हैं कि अगर वाकई कुछ गलत है, वहाँ कुछ गलत हो रहा है, तो आपको वहाँ काम नहीं करना चाहिए, ऐसी जगह काम करना चाहिए जहाँ पे ऐसी कोई गलत बातें ना हो। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। जनाब, मैंने सुना है कि हजरत अली रजी अल्लाह तआला अनहु को विलायत अता की गई, मेरा सवाल यह है कि विलायत किसे कहते हैं, इसका मतलब क्या है विलायत का? वस्सलाम। एक भाई साहब है, इनका कहना है कि हजरत अली रजी अल्लाह तआला अनहु को विलायत अता की गई, इसका क्या माना है? देखिए, इस तरह की जो बात जो लोग करते हैं ना कि विलायत अता की गई हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, तो वो ये बताना चाहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद खलीफा बनने का हक अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को था, यानी अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो खलीफा बन गए, ये मुनासिब नहीं था, ये ठीक नहीं था। इनकी नज़र में विलायत का यही मतलब है, यही माना है, और ये कतअन गलत है, इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किसी भी हदीस में ऐसी किसी विलायत का तस्करा नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खलीफा बनाए जाएं, ऐसी कोई ताकीद और ऐसी कोई वसीयत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से नहीं है। तो इस माने में जो विलायत की बात कही जाती है वो बेबुनियाद, उसकी कोई दलील नहीं है। अलबत्ता बाज़ रवायात में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के लिए मौला का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है, इस रवायत को बाज़ उलमा सही कहते हैं, बाज़ उलमा का इस पर कलाम है। तो जो उलमा इसको सही मानते हैं वो इसका ये माना बताते हैं कि ये दोस्ती के माने में है,
ये दोस्ती के माने में है कि दोस्त हैं और एक ताल्लुक का इजहार है। और ये सिर्फ अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में नहीं, और भी सहाबे किराम के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस तरह के अल्फाज मिलते हैं। तो ये भी एक विलायत का मफहूम है जो दोस्ती के माने में है। बाकी वो जो विलायत जो आम तौर से जिसका प्रचार किया जाता है और ये कहा जाता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनको विलायत अता फरमाई थी, वो खिलाफत के माने में लोग बोलते हैं कि नबी के बाद अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को खलीफा होना चाहिए, तो वो बात बेदलील है, उसकी कोई बुनियाद नहीं। अली रजी अल्लाह तआला अन्हु यकीनन इस उम्मत में बहुत फजीलत वाले हैं, बहुत मकाम व मर्तबे वाले हैं, लेकिन तीन सहाबे किराम के बाद अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह और उमर फारूक रजी अल्लाह तआला और उस्मान बिन अफान रजी अल्लाह, इन तीनों के बाद अली रजी अल्लाह की फजीलत है, इससे किसी को इनकार नहीं। ये अहले सुन्नत वल जमात का अकीदा है कि इस उम्मत में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद सबसे अफजल शख्सियत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु की है, उसके बाद उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु की है, उसके बाद उस्मान बिन अफान रजी अल्लाह अन्हु की है, उसके बाद अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की है। तो इससे किसी को इनकार नहीं है कि अली रजी अल्लाह तआला अन्हु के बहुत सारे फजाइल हैं, बहुत सारी खसूसियात हैं, बहुत बड़ा उनका मकाम और मरतबा है, इससे किसी को इनकार नहीं। वह अहले बैत में से हैं, तमाम अहले सुन्नत उनकी इज्जत करते हैं, उनके हक में जो फजाइल हैं उनको तस्लीम करते हैं, और जो लोग अली रजी अल्लाह अन्हु की शान में गुस्ताखी करते हैं उनसे बरी हैं अहले सुन्नत, कभी उनकी तायद नहीं करते हैं ना उनकी गुस्ताखी करते हैं। ये तो बिला वजह कुछ लोग इल्ज़ाम लगाते हैं कि ये अली रजी अल्लाह की शान में गुस्ताखी करते हैं, अपनी तरफ से गढ़ के घड़ंतु बातें बिला वजह मनसूख करते रहते हैं, जबकि हकीकत यह है कि अहले सुन्नत में अली रजी अल्लाह तआला अन्हु की सब इज्जत करते हैं, उनका एहतराम करते हैं, ख़ास तौर से इस दौर में। चले किसी दौर में जब इख्तलाफात थे, सियासी लड़ाइयाँ हुई, तो उस वक्त कुछ लोग थे जो अली रजी अल्लाह तआला अन्हु से इख्तलाफ करते थे, और फिर आगे चलकर कुछ लोग ऐसे भी पाए गए जो अली रजी अल्लाह के बारे में नामुनासिब बातें कहते थे। लेकिन आज जो अहले सुन्नत की जमात है उसमें कोई ऐसा नहीं मिलेगा जो अली रजी अल्लाह की शान में गुस्ताखी करता हो, उनकी शान में कोई सख्त जुमला इस्तेमाल करता हो। तो आज ऐसे लोग नहीं हो, आज अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत के तमाम लोग अली रजी अल्लाह तआला अन्हु को सहाबी मानते हैं, उनका एहतराम करते हैं, उनकी इज्जत करते हैं, अहले बैत के जो भी फजाइल हैं वो सब उनके लिए मानते हैं। लेकिन इसके साथ साथ ये भी कहते हैं कि अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु, उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु और उस्मान बिन अफान रजी अल्लाह अन्हु, ये तीनों सहाबा फजीलत में मकाम में इनसे बढ़कर हैं। तो ये मामला है विलायत का जो आपने पूछा, उम्मीद है कि ये बातें आपके लिए वाज़ह हो गई। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल देखते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहु। शेख, मेरा नाम शकील अहमद है, मैं सऊदी अरब से बात कर रहा हूँ। मेरा सवाल ये है कि क्या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी बीवियों के साथ, उम्महातुल मोमिनीन के साथ घर में कुछ नमाज जमात के साथ पढ़े हैं, और अगर दूसरी शक्ल जैसे आम मियां बीवी घर में कुछ जमात के साथ नमाज़ें पढ़ सकते हैं, कौन सी नमाज़ें पढ़ सकते हैं? जज़ाकल्लाह खैरन। ये हमारे एक भाई साहब, इनका सवाल ये है कि क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवियों के साथ घर में नमाज़ पढ़ी है? तो देखें, इस ताल्लुक़ से कोई सरीह रवायत हमारे इल्म में नहीं, हो सकता है हो किसी के इल्म में, उनसे आप पूछ सकते हैं, लेकिन हमारी मालूमात में ऐसी कोई रवायत नहीं है। मैं ऐसी किसी रवायत का इनकार भी नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मेरे मुताले में ऐसी कोई रवायत नहीं आ सकी है। हालांकि मैंने तलाश भी करने की कोशिश की, फिर भी ऐसी कोई रवायत मैं तलाश नहीं कर पाया जिसमें यह जिक्र हो कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने अजवाज मुतहरात के साथ घर में नमाज पढ़ी हो। हाँ, ये मिलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में जो नमाज पढ़ते थे तो उसमें अजवाज मुतहरात भी कई दफ़ा शरीक हुई, ये मिलता है। लेकिन घर में आके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज पढ़ी हो और घर वालों को इमामत कराई हो, तो इसके ताल्लुक से कोई सही रवायत मेरे इल्म में नहीं है। एक रवायत है तबरानी की, शेख अल्बानी रहमतुल्लाह ने उसको नकल किया है तमामुल मिन्ना में, उसकी सनद को हसन भी कहा है, लेकिन हमारी नज़र में वो सनद ज़ईफ़ है। उसमें यह है कि एक मरतबा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में आए कुछ सहाबे किराम के साथ, और आपने देखा कि जमात ख़त्म हो गई, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद में जमात नहीं करवाई बल्कि अपने साथियों को लेकर अपने घर गए, और फिर घर वालों को, उसमें यह कि अपने अहल को, अपने घर वालों को जमा किया और सबको लेके जमात करवाई और वहाँ पे नमाज पढ़ाई।
تو اس روایت میں یہ ملتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے گھر والوں کے ساتھ نماز پڑھائی, لیکن یہ فرض نماز کا مسئلہ تھا, نفل نماز کا مسئلہ نہیں تھا. اور اسی سے بعض اہل علم استدلال کرتے ہیں کہ مسجد میں اگر ایک بار جماعت ہوگی تو دوسری بار جماعت نہیں بنانا چاہیے, کیونکہ اگر دوسری بار جماعت بنانا درست ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں ہی دوسری بار جماعت بنا لیتے, آپ گھر نہ جاتے. لیکن یہ روایت صحیح نہیں ہے اور یہ استدلال بھی اس کی وجہ سے غیر درست ہے. تو یہ روایت ہے ہماری نظر میں لیکن یہ صحیح نہیں ہے, کیونکہ اس کی سند میں ولید بن مسلم ایک راوی ہیں جو تدریس تسویہ کرتے تھے, اور سند کے تمام طبقات میں تحدیث کی صراحت نہیں ہے, سیما کی صراحت نہیں ہے, اس وجہ سے یہ روایت کیا ہے ضعیف ہے. شیخ المانی رحم اللہ نے بھی اس سے رجوع کر لیا بعد میں, عین اس روایت کا حوالہ دے کے تو رجوع نہیں کیا, لیکن انہوں نے ایک جگہ لکھا ہے اس سلسلہ میں کہ ولید بن مسلم کے اندر جو یہ عیب کی بات ہے کہ تدلیس تسویہ کرتے تھے, اس سے میں غافل تھا, مجھے یہ بات پتہ نہ تھی, اس لیے آج سے پہلے میں نے اس چیز کو نظر انداز کرتے ہوئے جتنی بھی حدیثوں کی تصحیح کی ہے میں نے جن کو صحیح کہا ہے تو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے, یعنی وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اس سے اب اتفاق نہیں رکھتا. تو جب شیخ البانی رحمہ اللہ کو یہ پتہ چلا کہ یہ عیب ہے سند میں تو شیخ البانی رحمہ اللہ نے رجوع کر لیا, اصولی طور پر رجوع کیا, تو اس کے تحت وہ روایت بھی آ جاتی ہے. اس لیے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ شیخ البانی رحمہ اللہ نے اصولی طور پر جو رجوع کیا ہے تو اس اصول کے تحت اس روایت پر جو حکم ہے شیخ البانی رحمہ اللہ کا حسن کا, اس سے بھی شیخ البانی رحمہ اللہ رجوع فرما چکے ہیں. تو اس روایت کے علاوہ ایسی کوئی روایت میں نہیں جانتا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر میں ازواج مطہرات کو لے کے جماعت کرائی ہو, اگر کسی کی نظر میں ہے تو ایسا ہو سکتا ہے, اس سے انکار نہیں. اور صحیح بخاری وغیرہ میں ایک اور روایت ملتی ہے, انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے, دوسرے کا گھر تھا وہ, اور وہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی, تو انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ایک یتیم یہ دونوں ایک صف میں کھڑے ہوئے اور پیچھے ایک عورت کھڑی ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں پہ نماز پڑھی. تو یہ بھی ایک واقعہ ملتا ہے. تو اس طرح کے کچھ واقعات ملتے ہیں جن سے یہ جواز ملتا ہے کہ گھر میں شوہر اگر بیوی کے ساتھ تہجد پڑھنا چاہے ساتھ میں پڑھ سکتا ہے, یعنی شوہر امام ہے اور بیوی اس کے بغل میں نہیں کھڑی ہوگی, پیچھے کھڑی ہوگی. تو ان سب واقعات سے, روایت سے جو ثابت شدہ ہیں ان سے یہ جواز ملتا ہے کہ میاں بیوی اکٹھا تہجد کی نماز پڑھ سکتے ہیں, لیکن اس میں بہتر یہ ہے کہ رمضان ہے اس میں جماعت کے ساتھ تہجد پڑھی جائے. رمضان کے علاوہ بھی کبھی کبھی پڑھنے جماعت کے ساتھ تو بھی کوئی حرج کی بات نہیں, لیکن عام معمول نہیں بنانا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یا پھر صحابہ کرام کا یہ عام معمول نہیں تھا کہ غیر رمضان میں بھی جماعت کے ساتھ دوام کے ساتھ نماز پڑھتے رہے ہوں, یہ عام معمول نہیں تھا, اس لیے ہمیں عمومی عادت یہ نہیں بنانی چاہیے. اور اس میں ایک حکمت یہ بھی ہے کہ یہ فرض نماز تو ہے نہیں, تہجد کی نماز ہے, اور اس میں چھپانا مقصود ہے, اس لیے آدمی اکیلے پڑھے کوئی نہیں جانتا ہے تو یہ زیادہ بہتر بات ہے. رمضان کی بات الگ ہے, رمضان میں اتنے سارے فضائل ہیں اس کے, تو اس لیے اس میں جماعت کے ساتھ نماز پڑھی جاتی ہے کیونکہ اس کی خصوصی تاکید آئی ہے, خصوصی فضلت آئی ہے, اور اسی بنیاد پر پہلے پڑھی جاتی ہے تاکہ جماعت کے ساتھ پڑھنا آسان ہو, وہ معاملہ الگ ہے. لیکن عام حالات میں تہجد وغیرہ اگر آدمی تنہا ہی ہو کر پڑھے, عام اس کی عادت یہ ہو, تو یہ زیادہ بہتر ہے تاکہ اس کے اور اللہ تعالیٰ کے بیچ میں معاملہ رہے اور اس کا وزن زیادہ ہو, اس میں اخلاص زیادہ ہو. باقی جہاں تک جواز کی بات ہے وہ ہو سکتا ہے اور ایسا پڑھا جا سکتا ہے, میاں بیوی ایک ساتھ میں پڑھ سکتے ہیں, اس میں کوئی حرج کی بات نہیں, لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ازواج مطہرات کے ساتھ تہجد کی نماز پڑھی ہو, میرے علم میں ایسی کوئی روایت نہیں ہے. امید ہے کہ آپ کو جواب مل گیا ہوگا. ناظرین وقت تو ہو چکا ہے, یہیں پر ہم یہ پروگرام ختم کرتے ہیں, اور آخر میں آپ کے سامنے پھر واضح کرتے ہیں کہ اگر آپ کے پاس بھی سوالات ہیں, آپ بھی ہم تک بھیجنا چاہتے ہیں, ان کے جوابات معلوم کرنا چاہتے ہیں, تو اسکرین پر جو نمبر شو ہو رہا اسے نوٹ فرما لیں, اس نمبر پر آپ اپنے سوالات بھیج سکتے ہیں ویڈیو میں, آڈیو میں یا لکھ کر, لیکن یاد رہے کہ جو سوالات ہم کو ویڈیو اور آڈیو میں ملتے ہیں ہم جواب کے لیے انہیں پہلے چنتے ہیں. سوال پوچھتے ہوئے دھیان رکھیں کہ آپ کا سوال مختصر ہو, کم سے کم الفاظ پر مشتمل ہو, اسی طرح آپ کا سوال بامقصد ہو, اسی طرح سوال پوچھتے ہوئے اپنا نام اور پتہ بھی بتانے کی کوشش کریں. ان چیزوں کا خیال کرتے ہوئے اگر آپ کے سوالات ہم تک آتے ہیں تو ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ان کے جو صحیح جوابات ہو سکتے ہیں وہ آپ تک پہنچائیں. ناظرین اسی کے ساتھ دیجیے اجازت, انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی اگلے پروگرام میں کچھ اور سوالات ان کے جوابات کے ساتھ. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں.
पेटीएम या गूगल पे के लिए हमारे नंबर्स पर ट्रांसफर करें। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें।